हाँ जी मेरे सारे प्यारे विद्यार्थियों मेरे वालों सत श्री अकाल बेटा। अज की इस वीडियो दे विच आपां करांगे विश्राम चिन्ह जिन्हां नूं इंग्लिश बोलदे पंक्चुएशंस, ठीक है। सो जदों भी आपां किसी भाषा नूं बोलदे हाँ तो आपां बोलन लगे कई तरह के एक्सप्रैशंस दिंदे आ, है ना। मतलब कई बार आपां गल करदे रुकदे हाँ, कई बार हैरान हुंदे आ, है ना। तो कई बार अपने फेस ते गुस्सा आउंदा है तो इदां करके कई बार आपां नूं गल करदे थोड़ा रुकना पैंदा है। तो आप बहुत सारे एक्सप्रैशन देने, बहुत हाव भाव होंगे अपने, और बोलन लगे आप सारे एक्सप्रैस कर देने, पर जो तो लिखना होंगे है तो इन्हों भावों लिखन लग्या भी इस तरह ही लिखना होक्सप्रैशन कि साफ झलकन कि इस जगह पर यह एक्सप्रैशन आ रहा है। तो इन्ह सारू शो करने वास्ते कुछ चिन्हों की वरतों की जाती है, ठीक है। सो उन्होंने चिन्हों ही विश्राम चिन्ह कहा जाता है। और जे इन्हां विश्राम चिन्हां की वरतों ना की जाए तो जो आप अपनी गलबात लिखते हैं तो वह मतलब ही बदल जाता है, वह गल वधिया तरह आप नहीं लिख सकते, ठीक है। सो इस तरह के कुछ विश्राम चिन्ह जिहड़े कि अपनियां गल्लां नूं अपनियां शब्दावली नूं लिखण लई वरते जाते हैं तां जो कि उहदा मतलब पूरा स्पष्ट हो जाए, उन्हां विश्राम चिन्हां की अज आप स्टडी करांगे, ठीक है। इन्हां नूं चंगी तरह समझांगे। सो अपने जिहड़े विश्राम चिन्ह हुंदे ने वह 13 जिन्हां दी आपां अज जानकारी हासिल करांगे। पहला जिदा कि देखो एक बार आपां इन्हां दे नाम पढ़ांगे, डंडी जां पूर्ण विश्राम, इहदा ए है चिन्ह। और इंग्लिश दे विच जिदा आपां फुल स्टॉप लाउंदे आ तां उहदी जगह ते अपने पंजाबी दे विच की लगदा है, डंडी या फिर इस नूं पूर्ण विराम कहा जाता है, ठीक है। प्रश्न चिन्ह, इहनूं साइन ऑफ इंटरोगेशन इहदा चिन्ह है। विस्मित चिन्ह या हैरानी दा चिन्ह, ठीक है। डंडी दे नीचे एक छोटी जी बिंदी लगती है, इसनों साइन ऑफ एक्सकलामेशन इंग्लिश दे विच कहा जाता है, कौमा, ठीक है, कौमा। बिंदी कौमा या फिर अर्ध विश्राम, सैमी कॉलन, बिंदी ए डॉट, है ना, दुबिंदी कॉलन। अगला है दुबिंदी डैश, एदा चिन्ह देखो तुसी कॉलन डैश, है ना, डैश। जोड़नी, जोड़नी नू हाइफन, है ना। ਤਾਂ ਪੁੱਠੇ ਕੌਮੇ, ਇਹ ਕੌਮੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਇਨਵਰਟਡ ਕੌਮਾਸ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਛੁੱਟ ਮਰੋੜੀ, ਇਹ ਹੈ ਛੁੱਟ ਮਰੋੜੀ, ਐਪੋਸਟ੍ਰੋਫੀ, ਓਕੇ। ਬ੍ਰੈਕਟਾਂ, ਇਹਨੇ ਬ੍ਰੈਕਟਾਂ, ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬ੍ਰੈਕਟਾਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਪਤਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵਿਸ਼ਾਮ ਚਿੰਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਿੱਥੇ ਅਤੇ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਡੰਡੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ਰਾਮ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੁੱਲ ਸਟੋਪ ਲਾਈਦਾ, ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਵਾਕ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸੈਂਟੈਂਸ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਤਾਂ ਵਾਕ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਡੰਡੀ ਲਾਈਦੀ ਹੈ, ਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਲਾਈਦਾ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ, ਜੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਫੁੱਲ ਸਟੋਪ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਕੀ ਹੋਏਗੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਕਿ ਡੰਡੀ ਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਜਾਂ ਪੂਰਨ ਠਹਿਰਾਅ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟਾਉਣ ਵਾਲਾ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵਾਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਤਾਂ ਉਸ ਵਕਤ ਆਪਾਂ ਡੰਡੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਪ੍ਰਸ਼ਨਿਕ ਅਤੇ ਵਿਸਮਿਕ ਵਾਕਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਬਾਕੀ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਕਾਂ ਅਤੇ ਕਵਿਤਾ ਦੀਆਂ ਤੁਕਾਂ ਦੇ ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਇਸ ਚਿੰਨ੍ਹ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀਆਂ ਤੁਕਾਂ ਦੇ ਅੰਤ 'ਤੇ ਦੋ ਡੰਡੀਆਂ ਲਾਉਣ ਜਾਂ ਪਾਉਣ ਦੀ ਪਰੰਪਰਾ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਡੰਡੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਆਮ ਸਧਾਰਨ, ਪਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦੋ ਡੰਡੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਨਵਾਚਕ ਜਿਹੜੇ ਵਾਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਿਸਮਿਕ ਵਾਕ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਡੰਡੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ੍ਹ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਚਿੰਨ੍ਹ ਜੋ ਆਪਣਾ ਹੈ ਉਹ ਲਾਈਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਵਾਕ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਪੂਰਨ ਠਹਿਰਾ ਆ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਲਾਉਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਲਾ ਚਿੰਨ੍ਹ, ਡੰਡੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਚਿੰਨ੍ਹ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵਾਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੁੰਦਾ, ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ, ਤਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਚਿੰਨ੍ਹ ਲਾ ਤਾ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਉਸ ਵਕਤ ਕਿਹੜਾ ਚਿੰਨ੍ਹ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਚਿੰਨ੍ਹ, ਇਹਦਾ ਹੈ ਸਾਈਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸਕੂਲ ਗਏ ਸੀ ਤਾਂ ਇਹ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਚਿੰਨ੍ਹ ਆ ਗਿਆ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਹੈ ਇੱਕ ਇਸਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਧਿਆਨ 'ਚ ਰੱਖਣੀ ਕਿ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਵਾਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨਵਾਚਕ ਲੱਗੇ ਪਰ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਉੱਤਰ ਦੀ ਮੰਗ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਅੰਤ 'ਤੇ ਡੰਡੀ ਜਾਂ ਕੁਝ ਹਾਲਤਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ੍ਹ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਦਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਆਂਸਰ ਲੱਭ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਨਵਾਚਕ ਲੱਗਿਆ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕੁਝ ਵਾਕ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਲੱਗਦੇ ਆ ਪ੍ਰਸ਼ਨਵਾਚਕ ਪਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉੱਤਰ ਨਹੀਂ ਮੰਗਿਆ ਹੁੰਦਾ,
जिदा देखो उदाहरण है, तुसी नहीं जानते कि मैं किन्नी मुश्किल विच रहा, तुसी नहीं जानते इहदे विच प्रश्न भी है और इहदा उत्तर कोई नहीं मांग रहा, वो आप ही उत्तर बोल रहा है, तां इहदे विच आपां प्रश्नवाचक नहीं लाया। असी नहीं जानते कि तुसी सच्चे हो, ठीक है, मतलब आपां इहदे विच किसे तो कोई उत्तर की मांग नहीं की, तो वाक के हिसाब न इतने डंडी लगी और इतने की लग्या है विस्मिक चिन्ह। ठीक है, अगे हुण आपां देखते हैं विस्मिक चिन्ह कित्थे कित्थे लगता है। कुछ अपने हाव भाव होंदे हैं, ठीक है, जिदा कि कोई खुशी प्रगट करनी होंदी है, प्रशंसा, हैरानी, दुख, गम, डर, सत्कार, असीस, फिटकार, नफरत, संबोधन आदि नूं प्रगटाउण वाले शब्दां वाकांशां वाकां तों बाद विस्मिक चिन्ह वरत्या जांदा है। जिवें कुछ उदाहरण देखदे हां आपां, देखो जिदा वाक है वाह, तू तो साडा दिल ही जित लिया, ठीक, इहदे विच उहने प्रशंसा दा भाव प्रगट कीता है, तो इत्थे ठहराओ आया है थोड़ी इधर। देखो जे विस्मिक चिन्ह लग गया है तो अपन पता लग गया ना कि उन्हें खुशी जाहिर की है, वाह ठहरा हो गया, तू तो साडा दिल ही जित लिया, तो इत्थे की लग गया विस्मिक चिन्ह है। उसने नहीं होना, मतलब इहदे विच हैरानी प्रगट की, उसने है उसने नहीं होना, तो जो हैरानी प्रगट की है कोई भाव है ये तो आप लाया है विस्मिक चिन्ह लाया है। हाए हुण की करिए, मतलब दुख है तो डर भी है, ठीक है, जिंदा है बच्चा जवानिया मार, तो ये एक असीस दी गई है, लख लंत तेरे तो यही उम्मीद सी, तो ये की है किसी कोई फटकार पाई गई है, ठीक है। सो इस तरह सत्कार वाला इच्छा है, असीस है, नफरत वाला वाक दफा करो, असीं इस तो की लेना है, ठीक है। तो इस तरह के जिवें किसी भी कोई भाव वाले जो वाक होंगे तो उन्होंने आप विस्मिक चिन्ह लाईदा है, ठीक है। सो अगे आता है कौमा, कौमा कितने लगता है, कौमा थोड़े जे ठहरा दा चिन्ह, जो गल करते हैं थोड़ी थोड़ी जगह तो रुकना होंगे है तो उत्थे आपां कौमा यूज़ करते हैं। जिदा देखो आपां कोई वाक बोलना है उहदे विच कई अलग अलग चीज़ों के नाम बोलने ने, जिवें देखो इसकी वरतों इको श्रेणी जिवें नाम ते विशेषण दे दो तो वध शब्दां नूं निखेड़न लई, मतलब अलग अलग करन लई, जिवें आपां शहरां दे नाम बोल रहे हैं अमृतसर तो बाद कौमा लग गया, थोड़ा रुके अगला नाम बोलिया कपूरथला, है ना, फिर अगला नाम बोलना जलंधर, तो इन्हां विच कौमा वरत्या गया है। जे आपां सीधा ही लिखते हैं अमृतसर कपूरथला जलंधर आदि तो वाक वधिया नहीं लगता, इहदी समझ भी नहीं लगती, है ना, तो इसलिए जो थोड़ा थोड़ा ठहराओ दिखाना हुंदा है तो उस वेले आपां कौमा लाईदा है। शब्द जोड़ियां विचकार योजक की थां जिवें उपर हेठां, है ना, उपर हेठां चढ़दे लहिंदे, संबोधनी शब्दों तो बाद जिवें पिता जी, पिता जी, ठीक है, भरावा, बजुर्गो आदि थावां तो बिना हेठ दित्तियां स्थितियां विच भी हुंदी है। जिदा देखो थोड़े उदाहरण है संयुक्त वाक दे समान उपवाकां नूं जोड़न लई, जिवें देखो पिंडां विच भी आधुनिक सहूलतां मिलन लगियां हन, ज़्यादा आपां गल लंबी एक ही टॉपिक ते ज़्यादा गल कर रहे हैं पर उहदे अलग अलग वाकां नूं जोड़िया है, ठीक है, उहदे विच वाक अलग अलग ने, तां कौमा ला के थोड़ा थोड़ा ठहराओ पैदा करके एक ही पैरे दे विच आपां सारे वाक लिख सकते हैं और इन्हां तों पता लगदा कि वाक दे विच गल भी अलग अलग की गई है। पिंड दे बारे गल की गई है जिवें पिंडां विच आधुनिक सहूलतां मिलन लगियां हन, लगभग हर पिंड विच प्राइमरी स्कूल है, सड़कां पुज गईयां हन, बिजली नाल पिंड रोशन हो गए हन, हुण तां इन्हां नूं देख के हैरानी हुंदी है, ठीक है। सो इहदे विच वाक अलग अलग ने पर पैरा इक्को ही है, तो इन्हां नूं अलग अलग करन दे लई थोड़ा थोड़ा रुक के जदों आपां गल करदे हाँ तो उस वेले की लगता है कौमा, ठीक है। सो अगे है मिश्रित वाक विच अधीन योजक की थां, जिवें देखो प्रिंसीपल साहब ने बच्चों नूं कहा, गल कही है पढ़ाई वल पूरा ध्यान दिओ, तो जिहड़ा ये वाक है इहदे विच कौमे की थां कि योजक की भी वरत्या जा सकता है। कहा कि देखो प्रिंसीपल साहब ने बच्चों नूं कहा कि इत्थे की भी वरत सकते हैं तो कौमे हटा सकते हैं पर की नहीं वरत्या तो आपां इहदी गल नूं दिखाउण लई कौमा लाया है, ठीक है। अगे है बिंदी कौमा, बिंदी कौमा ए वाला है बिंदी कौमा, बिंदी भी लाई है नाल कौमा भी लाया है ना। कौमे तो वध अते डंडी तो घट ठहरा नूं प्रगटाउण लई इस चिन्ह की वरतों की जाती है, मतलब कौमे दे विच थोड़ा ठहरा
कौमे दे विच थोड़ा ठहराव आउंदा है ते बिंदी कौमा दे विच जदों थोड़े तो ज़्यादा ठहराव नूं प्रगट करना आउंदा तो उदों बिंदी कौमा लगदा है। कुछ वाक देखो, दो अजिहे उपवाकां जो सुतंत्र लगदे होण नूं इक्को वाक दा अंग बनाउण लई, दो वाक ने जिहड़े अड अड ने पर उहनां नूं एक ही वाक दा हिस्सा बनाउण लई उहदे विच आपां बिंदी कौमा ला सकते हैं। देखो लिख के सॉरी जिवें पढ़ लिख के औरतां सुचेत हो गईआं हन, उन्हां नूं अपने हक्कां दी सोझी हो गई है। सो ये दो वाक ने पर इन्हां दे विच जे आपां बिंदी कौमा लाता तां इकट्ठी गल होगी, एक ही गल दे विच आपां दोनों गलां नूं कह दिता है ना। उदाहरण देण लई जिवें शब्द तो पहला जिवें देखो नाम दी थां ते वरते जाण वाले शब्द पड़नाम अखवाउंदे हन, जिवें असी, तू, ओह आदि। ठीक है, अगे एक होर आउंदा है उन्हां उपवाकां विचकार जो लंबे आकार दे होण पर जिथे ठहराव कौमे तो वध होवे। जे लंबे लंबे वाक है तां उहदे विच ठहराव थोड़ा ज़्यादा देना, जिवें अगे भी आपां पढ़िया सी दूसरे दे मूँह वल देखण ते कुछ नहीं मिलदा। ठीक है, हत्थी मेहनत करन दी आदत पाउणी चाहीदी है ते वाक थोड़ा ज़्यादा वड्डा है, इस लई गल दे विच आपां थोड़ा जिहा रुक गए है ना। तो ये कौमे तो आप ज़्यादा रुके हैं, छोटी छोटी गल नहीं है, थोड़ी वड्डी गल बोल रहे हैं, थोड़ा ज़्यादा ठहराव की जरूरत है तो आप बिंदी कौमा लाया है। ठीक है, अगला आता है बिंदी। बिंदी देखो कोई डिग्रियां का नाम जो लिखना होंगे शॉर्ट के लिखीदा है तो उदो आप बिंदी वरतते हैं, या फिर किसी का नाम है जिहड़ा जिवें प्रोफेसर है तेनों आप लिखते प्रो ही लिखते हैं ना ज़्यादातर, तो शॉर्ट नेम बनाने वास्ते जोड़े शब्द है उन्होंने शॉर्ट बनाने लिए आप बिंदी ला के इसनों लिख सकते हैं। देखो इस चिन्ह की वरतों डिग्रियां जिवें बी तो बाद फुल स्टॉप लाता बिंदी लाती, ए तो बाद बिंदी लाती, एम ए है ना, इदा के शब्दों को संखेप करने लिए छोटा करने लिए इस बिंदी की वरतों की जाती है। तो जिवें डॉक्टर आप लिख के ते नाल बिंदी ला दें है ना, इन्हों तो बिना अंक भी जिवें पॉइंट्स के नाम लिखी दे 1 पॉइंट फिर 2 पॉइंट 3 पॉइंट तो नाल बिंदी ला सकते हैं। ठीक है, तो अगे है दुबिंदी। दुबिंदी कितने लगती है, दुबिंदी की वरतों उदाहरण देने तो पहला अते नाटक के पात्रा के नावों नाल होंदी है। कोई उदाहरण देना होंदा है जिवें देखो बनतर के पक्षों वाक दी तीन किस्म आप उदाहरण देना है, जिमें जिमें तो बाद की दो बिंदियां ला दी, दुबिंदी ला दी, सधारण वाक, संयुक्त वाक, मिश्रित वाक। ठीक है, तो एक नाटक है जो डायलॉग दसे है नाटक के पात्रा दे नाम ने उन्हां तो बाद भी आपां की लाई है दुबिंदी, थानेदार इहदा की डायलॉग है तू किसे नूं देखिया सी, अगला पात्र आउंदा है उस तो बाद बिंदी लाई है तो इहदा पूरा डायलॉग लिखा है। ठीक है, अगे है दुबिंदी डैश। दुबिंदी अते दुबिंदी डैश ना ते विश्राम चिन्हां की वरतों एक दूजे की थान ते कर ली जाती है। हुण दुबिंदी डैश की थान वधेरे करके दुबिंदी की ही वरतों की जाती, मतलब पहला तो दुबिंदी डैश की वरतों करते सी पर हुण ज़्यादातर की करते हैं दुबिंदी की ही वरतों कर लेंगे। ठीक है, की कहा गया कि दुबिंदी डैश ना दे विश्राम चिन्ह की वरतों एक दूजे की थान कर सकते हैं दुबिंदी तो दुबिंदी डैश की, अजकल ज़्यादा की करते हैं दुबिंदी की वरतों करते हैं। ठीक है, फिर आता डैश। डैश की वरतों अचानक याद आई गल नूं वाक दे विचकार जोड़न समय, कोई वाक आप बोल रहे हैं ठीक है, वो अचानक आपां नूं कोई गल याद आ जाती उन्होंने वो एड करन वास्ते आप डैश ला सकते हैं, जिदा कि लाला लाजपत राय। ठीक है, तो ये बारे कुछ गल याद आ गई जिन्होंने शेरे पंजाब भी कहा जाता है। ठीक है, फिर गल याद आती भारत की आज़ादी की लड़ाई के महान शहीद हैं। ठीक है, इस तरह कोई अचानक कोई गल याद आ जाती है तो वाक दे विच उसनों जोड़न दे लई जिवें देखो लाला लाजपत राय आप बोलना सी लाला लाजपत राय भारत की आज़ादी की लड़ाई के महान शहीद हैं, फिर अपन विच गल याद आई भी जिन्होंने शेरे पंजाब भी कहा जाता तो आप डैश ला के इसनों वाक दे विचकार ऐड करता। ठीक है, पहला कही हुई गल नूं होर स्पष्ट करन लई जिवें तुसी चाहुंदे हो तो चले जाओ, बिना गया ये काम नहीं होना। ठीक है, फिर शब्दां नूं तोड़ के बोलन समय मेरी ए माँ है, मेरी ये माँ है ना, तो इन्हां शब्दां नूं तोड़ तोड़ के बोलिया तो इहदे विच आपां की लाया है डैश। फिर है जोड़नी। जोड़नी लगती है समासी शब्दां दे नाल, जिद्दां कि देश प्यार, लोक सेवा, लोक गीत
है ना, मतलब शब्दों नूं दोहराउण समय भी जिवें गली गली निक्के निक्के बच्चे पिंड पिंड ये गल चल रही, इस तरह कुछ उदाहरण दे सकते हैं। इदां जिहड़े सेम शब्द हुंदे उहनां दा दोहराओ किया जाता तो उदों भी आपां जोड़ नहीं ला के उहनां दा दोहराओ कर सकते हैं। विरोधी अर्थां वाले शब्द जिवें हेठां उत्ते, चंगे मंदे, चंगा माड़ा, मोटा पतला, है ना, सार्थक ते निरर्थक शब्दों के विचकार जिवें रोटी राटी, पाणी धाणी, अते इक्को अर्थां वाले वक्ख वक्ख शब्दों विचकार जिवें काला सिहा, नवां नवेला, इस तरह करके जिहड़े शब्द आउंदे आ समासी शब्द आउंदे ने उहनां दे विच आपां जोड़नी शब्द की वरतों करते हैं। अगला है पुठे कौमे। कौमे की वरतों कित्थे हुंदी है? किसी की कही हुई गल उस रूप में देने लई दोहरे पुठे कामे की वरतों की जाती है। जो किसी की कोई गल किसी ने बोली है उन्होंने उवें तो उवें ही लिखना है तो उस वेले आप पुठे कौमे की वरतों करते हैं। जो देखो अध्यापक ने विद्यार्थियों को कहा की कहा, सेम सेम गल लिखनी है तो कौमे ला के आप डायलॉग लिख सकते हैं, पढ़ाई में दिलचस्पी पैदा करो, ठीक है। या फिर किसी लेखक की पुस्तक या जगत प्रसिद्ध रचना के नाँ और वाक के एक दो शब्दों निखेड़न लिकहरे पुठे कामे की वरतों की जाती है। देखो रामायण खास नाम लिया है ये, है ना, जगत प्रसिद्ध रचना है, किरिया करने वाले करता कहते हैं। तो ये किसी लेखक की पुस्तक है या फिर जगत प्रसिद्ध रचना का नाम है तो इस तरह किसी खास जड़ा नाम है उन्होंने शो करने वास्ते वाक के उदों भी आप पुठे कौमे की वरतों कर सकते हैं। फिर आती है छुट मरोड़ी। किसी शब्द को लिखन समय कोई अक्षर छड्या जाता है कई बार तो उसकी थान छुट मरोड़ी की वरतों की जाती है। जिवें देखो एक वाक है उत्ते की थान ते अते विच की थान च आदि, ठीक है। ब्रैकटा ब्रैकटा कितने लगते हैं? जदों कि आप शब्द अर्थ के मान लो कोई वाक लिख रहे हैं, कोई शब्द लिखा है वह थोड़ा नाल आप अर्थ भी लिखते हैं या फिर थोड़ा भाव लिखते हैं तो उस वेले आप ब्रैकेट की वरतों कर सकते हैं। जिदा देखो लिखत विच किसी औखे शब्द या मुहावरे आदि अर्थ देने लई नाटक दे पात्रां नूं दे मूड संबंधी जानकारी देने लई, देखो नाटक का पात्र मान लो रजनी है, ये आप ब्रैकेट लिखे गुस्से विच, मतलब उसने कोई डायलॉग आप अगे लिखना है, पहला आप नाम लिखा है रजनी का वह गुस्से विच है, ठीक है, वह मूड लिखण वास्ते आप ब्रैकेट के मूड लिखता है, ठीक है। तो इस तरह है तो शब्दों के संखेप रूपां के वेरवे लई अते कोई वेरवा देने समय अंकां जां अखरां के दुआले ब्रैकटां की वरतों की जा सकती है, ठीक है। जिवें एस बी आई तो यदि आप फुल फॉर्म लिखण के लिए ये नाल लिखी है, फुल फॉर्म लिखी है तो आप ब्रैकेट के लिख सकते जिवें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। सो ये अपना पूरा विश्राम चिन्ह का कंसैप्ट और मैनू उम्मीद है कि तुहानू सारा जो मैं समझाया है समझा गया होना और तुसी अपनी नोटबुक दे विच सारे जड़े विश्राम चिन्ह है इन्हां नू लिखना है ते इन्हां दे चिन्ह लिखने ने, ठीक है बेटा। थैंक यू।